हाँ, चलो भाई, अब यहाँ पर चप्पल उतारता हूँ और अब आराम से सो जाता हूँ। हाँ, ट्रेन में ना मज़ा बहुत आता है सोने में। हाँ, यार लेकिन मेरे को थोड़ा डाउट हो रहा है, मेरी चप्पल कोई ले तो नहीं जाएगा? मैं इसको थोड़ा अंदर की तरफ रख देता हूँ और अब सो जाता हूँ। अब आएगा मज़ा। यार लेकिन कोई आ गया तो ए भैया घूम रहे हैं यार, ऐसे कोई भी आकर मेरी चप्पल ले गया तो मैं कैसे घूमूंगा फिर? एक काम करता हूँ, मैं इसको अपने पीछे रख देता हूँ और अब आराम से सो जाता हूँ। अब मेरी चप्पल चोरी नहीं हो सकती। आओ कोई भी।